अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर सैफ राज इकबाल। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज बात करेंगे एक बड़ी ही रिच डिबेट पे जो अरसा दराज से चल रही है, फिजिशियन और फिजिशंस के दरमियान भी, फिजिशियन टू पेरेंट्स के दरमियान भी, और पेरेंट्स टू ग्रैंड पेरेंट्स के दरमियान भी। कि जब बच्चे को नज़ला ज़ुकाम हो जाता है तो फिजिशियन जो है, डॉक्टर जो है, उसका मुअल्लिज जो है वो उसे कहते हैं जी इसको केला नहीं देना अपने खाने में, इससे और ज़्यादा रेशा होगा। कुछ कहते हैं कि दें केला, केला न्यूट्रिशनस है, ग़िज़ाइयत से बढ़ा हुआ है, बच्चे के लिए अच्छा है बीमारी के दौरान। तो अब वो जो पेरेंट्स घर जाते हैं कि डॉक्टर ने कहा है केला दे दें, लेकिन दादा दादी जो है वो कहते हैं कि नहीं देना केला खाने के लिए। तो ये एक मज़े की एक डिबेट चल रही होती है। तो अब मैं कोई माहिर ग़िज़ाइयत नहीं हूँ, न्यूट्रिशनिस्ट नहीं हूँ, लेकिन मैं कुछ चीज़ें आपको बताऊँ। केला जो बज़ाते ख़ुद है वो कोई रेशा वगैरह कोई बलगम पैदा नहीं करता, लेकिन इसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारी बॉडी में हिस्टामिन की रिलीज़ का सबब बनती हैं। अब हिस्टामिन जो है वो कोई भी एलर्जन जो है हमारी बॉडी में आता है तो उसके खिलाफ वो रिस्पॉन्स देता है और वो म्यूकस सिक्रीशन करता है बॉडी के अंदर। क्योंकि कोई भी एलर्जन जो है वो या तो स्किन से कंटेक्ट होगा। अब केला तो स्किन से कंटेक्ट से एलर्जी नहीं होगी, ज़ाहिर है वो आप ले रहे हैं, तो वो जो हिस्टामिन है वो सांस की नालियों में वहाँ पे जाके ये रिलीज़ होगी और उससे जो है वो म्यूकस फॉर्मेशन होगी और वो नज़ले को एक टफ़ टाइम देगा, मतलब आपके सिम्टम्स को बढ़ा सकता है उसको। एक इसलिए मना किया जाता है। उसके अलावा थोड़ा सा ये होता है, फ्रूटी टाइप सा होता है, मतलब बल्जी सा होता है। तो इस लिहाज से भी वो जो है वो कुछ रेशा जो है वो बना सकता है बॉडी के अंदर। बाकी जो लोग इससे एलर्जिक हैं, जिनको पता नहीं होता कि उनका सबब ही जो है वो रेशा होता है, ज़ुकाम का सबब भी रेशा होता है। जैसे बहुत से लोग आजकल गंदम से एलर्जिक हैं, या किसी और चीज़ से एलर्जिक है, तो उन लोगों के लिए ये मना है। और वाकई अगर किसी को कोई पुरानी बीमारी है किडनीज़ की और उसका पोटेशियम लेवल हाई है, लेकिन वो एक और ही लंबी डिबेट है। तो इस लिहाज से आप बच्चों को कर सकते हैं। अगर वो एलर्जिक हैं इससे और अगर उनको इशू आ रहा है तो तब उसे आप केला जो है वो ना देना ही मुनासिब है। तो ये चीज़ें आप ज़हन में रख सकते हैं। बाकी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।